கொஞ்சம் பாதையை தெரியும்.
ले लो बा दो दो हां ये सना यार आप कदे बोले चलो भाई अरे यार कैसा है जा वैसे तू छोड़ तू बड़ा बत्ती बड़ी है और क्या है अरे बत्ती बड़ी राती बड़ी बड़ी रामी हो ये तो बंद है क्यों इस साइड से नहीं इसमें पुली हो जाने में बैरिंग होने एक बैरिंग आवाज करना है कर बस कुछ टाइम बाद छोड़ देना स्टडी करी तो ये करना है नहीं नहीं पहले स्टडी करना है ऐसे दोबारा करें and beyond your book. मोड़ के बाद करना ठीक है ऐसे तो पहला देना ऊपर में भी समझ आ गया ठीक हमको लगा नहीं ठीक लगा इनका पास इनका पास पिस्ट में साफ करूंगा हैं पिस्ट में कोई तो दे देना क्या कर रहे हैं क्या बनेगा काट ला अरे
थोड़ा क्या कर lagi belum pernah mas punya. Harap gitu kan? Ikan tu dia kena rasa aja. मैं डेली ना लेने जा रही पैसा दे आ गया अलग करा दे
की करे आप सारे भाई चले चलो क्या देंगे देते मैं ना मोबाइल डाले लग गया आ दे हैं यार तेरा बैंक वाला बताओ मैं कल तो पता भैया क्या ले क्या हैं Nala? ठीक हो हैं कभी हो टॉप वाले क्या मामा टॉप है होता क्या है और क्या हाल है सारों के थोड़ी देर हाँ आने का पता नहीं क्या थोड़ा जा
ठीक बन जाओ। करने वाली यार वैसे पास वैसे हैं हेलो वालेकुम अस्सलाम कौन कॉल कर रहा भाई ओए हैं सुबह वाली शाम के शाम को सुन लगा क्या अंदर से देखा हेलो बस चला है ना हैं नहीं नहीं दाना जाएगा हैं ठीक है और आके दे लाइट लगा करो ये चलो चले आवाज तो करे आना दवाइयों डेली के करने से मारा थी अभी उनका डोली क्या पता ना ना यार केड़ा तो आप ऐसे में चलाओ ही लोगों ने वहां हैं उल्टा लोगों ने भैया ने क्या जगह बोले आले ये